सो गाइस अगर आपका बजट है 30,000 रुपीज़ का और आप जो किया 30,000 रुपीज़ के अंदर एक पीसी बिल्ड करने देंगे गेमिंग करने के लिए हो या वीडियो एडिटिंग करने के लिए हो तो यार इस वीडियो के अंदर देखते रहिए। आज की वीडियो में आपको जो कि बेस्ट कंपनी सर्च करूँगा इस अंडर बजट ऑफ 30,000 रुपीज़ जिसपे कि आप जो कि गेमिंग और वीडियो एडिटिंग बहुत ही आराम से कर पाएंगे। वीडियो के अंदर देखते रहिए। चैनल पर नया चैनल को जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद है वीडियो को लाइक कर मत जाना। सो हे गाइस दिस इज यू आर वाचिंग टेक एडमायर विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। प्रोसेसर के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि AMD की तरह चैनल है Ryzen 3 2200G जो कि प्रोसेसर का यूज़ किया है। नो गाइस ये जो कि थोड़ा बहुत पुराना प्रोसेसर है बट यार इसको परचेज करना स्टिल वर्थ रहेगा। 4 कोर्स और 4 थ्रेड्स के साथ आपको यार जो कि प्रोसेसर देखने को मिल जाता है गाइस। 3.5 गीगाहर्ट्ज़ की इसमें आपको जो कि बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 3.7 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे आपको जो कि बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है गाइस। AM4 सॉकेट के साथ आता है। 6 MB की कैच मेमोरी देखने को मिलती है गाइस। इसमें आपको जो कि AMD के Radeon Vega 8 जो कि ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा कैपेबल ग्राफिक्स हैं गाइस। आपको जो कि GTA 5 जैसे गेम को आप जो कि आराम से लो सेटिंग में जो कि खेल सकते हैं और गाइस 1080p यहाँ पे आप जो कि वीडियो एडिटिंग भी बहुत ही आराम से कर सकते हैं गाइस। 2933 मेगाहर्ट्ज़ की DDR4 वाली रैम को जो कि प्रोसेसर सपोर्ट करता है। बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है गाइस। प्राइस के बारे में बात करूँ तो बस 11,499 रुपीज़ में आपको जो कि प्रोसेसर AMD कंप्यूटर्स पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगा जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जाके इस वाले प्रोसेसर को परचेज कर सकते हैं। मदरबोर्ड के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि MSI की तरफ से वाला A320MA Pro Max जो कि मदरबोर्ड का यूज़ किया है जो कि AMD के फर्स्ट सेकंड थर्ड जनरेशन के सारे प्रोसेसर को जो कि ये वाला मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। AM4 सॉकेट पे बेस्ड यहाँ पे आपको जो कि मदरबोर्ड देखने को मिल जाता है। इस मदरबोर्ड में आपको जो कि DDR4 वाले 2 रैम स्लॉट्स देखने को मिल जाएंगे जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम को जो कि सपोर्ट करते हैं। M.2 SSD का इसमें आपको जो कि स्लॉट देखने को मिल जाता है। PCIe जनरेशन 3 का यहाँ पे आपको जो कि स्लॉट देखने को मिल जाता है जिसमें कि आप जो कि आपका ग्राफिक कार्ड जो कि इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है गाइस। प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस 4,100 रुपीज़ में आपको जो कि मदरबोर्ड देखने को मिल जाएगा। लिंक आप जो कि इस वाले मदरबोर्ड के भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप जो कि इस वाले मदरबोर्ड को भी परचेज कर सकते हैं। रैम के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी में जो कि एडाटा की तरफ से XPG Gamex D30 जो कि रैम का यूज़ किया गया जो कि DDR4 वाली 8GB की यहाँ पे आपको जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम देखने को मिल जाती है। नो गाइस बजट के हिसाब से मैंने जो कि यहाँ पे सिंगल रैम मॉड्यूल का यूज़ किया है। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो गाइस आप जो कि एक और रैम मॉड्यूल का यूज कर सकते हैं। सिंगल रैम मॉड्यूल की प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस 4,500 रुपीज़ में यहाँ पे आपको जो कि सिंगल रैम स्टिक देखने को मिल जाएगी गाइस। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप जो कि इस वाले रैम को भी परचेज कर सकते हैं। SSD के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 240GB की M.2 SSD का यूज़ किया है। नो गाइस ये जो कि 500 Mbps की रीड स्पीड के साथ आती है गाइस SSD। 240GB का हमने जो कि SSD का यूज़ किया है और गाइस इसमें आप जो कि आपके ऑपरेटिंग सिस्टम या कोई भी गेम को इंस्टॉल कर सकते हैं जिससे कि आपकी पीसी की परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी और गाइस आपको जो कि पीसी फास्ट परफॉर्म करने लगेगा। प्राइस की बात करूँ तो गाइस 3,100 रुपीज़ में आपको जो कि SSD देखने को मिल जाएगी। SSD का यूज़ करना मस्ट है। लिंक आपको जो कि इसकी भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप जो कि SSD को भी परचेज कर सकते हैं। हार्ड डिस्क के बारे में बात करूँ गाइस हमने जो कि वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 1 TB की ब्लू हार्ड डिस्क का यूज़ किया है जो कि यार 7,400 RPM पे यहाँ पे आपको हार्ड डिस्क देखने को मिल जाती है। 1 TB की हार्ड डिस्क मेरे हिसाब से आपके लिए मोर देन इनफ रहेगी। प्राइस के बारे में बात करूँगा 3,500 रुपीज़ में आपको जो कि 1 TB की हार्ड डिस्क देखने को मिल जाएगी गाइस। इसकी भी लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप जो कि हार्ड डिस्क को भी परचेज कर सकते हैं। पावर सप्लाई यूनिट के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि है एंटेक की तरफ से VP450P जो कि पावर सप्लाई का यूज़ किया है। नो गाइस ये जो कि 450 वाट का पावर सप्लाई है 80+ सर्टिफिकेशन के साथ आता है गाइस। और गाइस इस वाले पीसी को रन करने के लिए मोर देन इनफ जो कि पावर सप्लाई रहेगा। अगर आप इंडिविजुअल इस पे जो कि ग्राफिक कार्ड भी यूज़ करते हैं तो यार यहाँ पे आपको जो कि कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी। और गाइस प्राइस के बारे में बात करूँ गाइस 2,800 रुपीज़ में आपको ये जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि इस वाले पावर सप्लाई को परचेज कर सकते हैं। सो गाइस कैबिनेट के बारे में बात करूँ तो गाइस अगर आपके पास एक पुरानी कैबिनेट पड़ी हो तो यार आप जो कि पुरानी कैबिनेट को यूज़ कर सकते हैं गाइस। नहीं तो यार आप जो कि आपके लोकल मार्केट से कोई भी सेकेंड हैंड कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। बिकॉज यार यहाँ पे हमारा जो कि बजट नहीं है तो यार मैंने यहाँ पे जो कि कैबिनेट को इंक्लूड नहीं किया है। अगर आपको जो कि नई कैबिनेट परचेज करनी है तो आप जो कि 2-3 हज़ार रुपये की कोई भी कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। 1-2 कैबिनेट की लिंक मैं जो कि डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा गाइस। आप जो कि उन कैबिनेट्स को परचेज कर सकते हैं। सो गाइस टोटल बिल्ड के प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस यहाँ पे जो कि 29,598 रुपीज़ में आपको जो कि टोटल पीसी बिल्ड हो जाएगा।
कोई भी यहाँ पे आपको जो कि दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो बस कंप्यूटर की प्राइस जो कि ज़्यादा कम होते रहते हैं, आप जो कि देख के परचेज कर लेना गाइस। और इस वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर अगर आप नए तो चैनल को जो कि जरूर से सब्सक्राइब कर लेना गाइस। इस वीडियो में बस इतना रखते हैं, मिलता है उसकी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, गुड बाय।